बदलते मौसम के चलते खांसी होना एक आम बात है, लेकिन अगर ये ज़्यादा समय के लिए होती है तो काफ़ी परेशानी हो सकती है। तो अगर आप भी दवाइयाँ ले लेकर परेशान हैं, तो आइए जानते हैं एक ऐसा घरेलू नुस्खा जिसके सारे इंग्रेडिएंट्स आपकी किचन में मौजूद हैं। 1/4 चम्मच काली मिर्च, 1/4 चम्मच काला नमक, 1 चम्मच अजवाइन, 4 चम्मच अदरक, 4 से 5 हरी इलायची और 5 चम्मच गुड़ लें। उसे हल्की आंच पर गरम करें। उसमें सारे इंग्रेडिएंट्स डालें और 2 मिनट तक गरम करें और ठंडा होने पर इसे जार में भरकर रख लें और 1 चम्मच सुबह और 1 चम्मच रात को सोने से पहले लें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।